बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज काफ़ी अरसे के बाद वीडियो बना रहा हूँ। आज का व्लॉग शुरू करते हैं। आज मैं आया हूँ मोटरसाइकिल धोने, मोटरसाइकिल वॉश करते हैं। ये है छोटी सी नार, इस पे हम आए हैं मोटरसाइकिल धोने। ये साथ बिल्कुल ही कब्रिस्तान है, कब्रिस्तान के साथ ही है ये नार। ये मेरे साथ हैं भाई हमायूं और ये है भाई कमरान, जो इस वक्त तो अपने काम में बिजी हैं। मोटरसाइकिल धो रहे हैं अपना। टायरा तो भी मारना 1 मिनट सही करके होने वाले शैम्पू पाया। मतलब काफ़ी ज़्यादा गर्मी भी है, बड़ी ढेर। ये साथ ही कब्रिस्तान है। पानी काफ़ी गहरा है। ये सबसे पहले इसमें शैम्पू डाला मैंने। हमने वाश हो आज मैंने पूरे 150 रुपए की बचत की है। स्टेशन पर अगर इसको वाश करवाता तो तकरीबन 150-200 रुपए तो उन्होंने ले लेने थे, और आज 150 रुपए की सेविंग कर ली है। कल बिल्कुल साफ़ हो गया, देख रहे हैं। बहुत मेहनत की है इस पे। पहले मोटरसाइकिल की सर्विस की, अब ये अपनी सर्विस कर रहा है। वेरी गुड। अगर आपको मेरी ये छोटी सी वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब, लाइक और अपने दोस्तों और फैमिली मेम्बर के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इजाज़त दीजिए। अल्लाह।